क्या आप जानते हैं हाल ही में भारत में उतरा एयरबस बेलुगा इतना बड़ा है जो अपने पेट के अंदर 3 हेलीकॉप्टर को भी ले जा सकता है। ये दुनिया का सबसे ज्यादा वजन उठाने वाला विमान है। आखिर इसका वजन कितना है और ये कितना वजन उठा सकता है, चलिए जानते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा ये विमान भारत के मुंबई, चेन्नई और अहमदाबाद जैसे शहरों में देखने को मिला है। इसे देखने के लिए काफी लोग इकट्ठा हो जाते हैं। इस विमान की शुरुआत 1994 में हुई थी और एयरबस कंपनी ने अभी तक ऐसे 5 ही विमान बनाए हैं। इस विमान की अधिकतम रफ्तार 864 किलोमीटर प्रति घंटा है और ये लगातार 25 घंटों से भी ज्यादा समय तक हवा में रह सकता है। इसमें डलने वाले ईंधन का वजन ही 23,000 लीटर से ज्यादा होता है और इसका कुल वजन 86,500 किलोग्राम है, जो एक बार में 40,000 किलोग्राम से भी ज्यादा वजन के साथ हवा में उड़ सकता है। वीडियो पसंद आई?